اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله. تمام سامعین و ناظرین کرام کی خدمت میں ماہ رمضان کی مبارکباد عرض کرتے ہیں. جیسا کہ تمام سامعین خصوصاً میرے نوجوان دوست اس بات کو بخوبی درک کرتے ہیں, جانتے ہیں کہ ماہ رمضان ربیع القرآن ہے, یعنی قرآن کی بہار, کہ جس طرح سے بہار کے موسم میں تمام تر پھول کھل اٹھتے ہیں, کلیاں کھل جاتی ہیں, باغات درخت سرسبز و شاداب ہو جاتے ہیں, ہر شے کی تازگی لوٹ آتی ہے, اسی طرح ماہ رمضان ایک مومن کے لیے قرآن کی بہار کا مہینہ ہے. یعنی اس مہینے میں مومن کا قرآن سے انس, تعلق اور ریلیشن تازہ ہو جاتا ہے. اسی عنوان کو, اسی ماہ رمضان کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کی برکتوں کو سمیٹنے کے لیے اس مبارک مہینے میں اللہ کی لاریب کتاب یعنی قرآن حکیم اور اس کے برگزیدہ بندوں کی سیرت سے زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کرنے کے لیے اور اپنی آئندہ زندگی کو بہتر بنانے کے لیے یہ سلسلہ گفتگو آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے, جس کا عنوان قرآن اور سیرت ہے. یقیناً عنوان سے واضح ہے کہ ہم اس سلسلہ گفتگو میں دو مستقل اور مختلف موضوعات پر بات کریں گے. پہلا موضوع کہ جو قرآن مجید سے متعلق ہے, کہ جس میں ہم قرآنی مثالیں یعنی ایگزامپلز ان قرآن کے موضوع پر کچھ عرائض آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. دوسرا موضوع کہ جو سیرت کے عنوان میں انتخاب کیا گیا وہ اصحاب معصومین علیہم السلام کی سیرت کا موضوع ہے. ان دونوں موضوعات کو جمع کرنے کی وجہ یہ ہے کہ ایک تھیوری ہے تو دوسری اسی تھیوری کی اپلیکیشن ہے. قرآن ہمیں زندگی بہتر سے بہتر گزارنے اور خدا کی راہ یعنی صراط مستقیم پر چلنے کا قانون اور فارمولا عطا کرتا ہے, تو ائمہ اور ان کے برگزیدہ اصحاب, معصومین اور ان کے برگزیدہ اصحاب اولیاء خدا, ان کی زندگی میں ہمیں اسی قرآنی قانون کی, اسی ہدایت کے پیغام کی اپلیکیشن اور عملی تطبیق ہوتی نظر آتی ہے. لہٰذا ہم دنوں کے اعتبار سے اپنی گفتگو کو تقسیم کریں گے اور ایک دن آپ کی خدمت میں قرآنی مثالوں پر کچھ عرائض پیش کریں گے, تو اگلے روز سیرت اصحاب معصومین کے حوالے سے کچھ گفتگو پیش کی جائے گی. قرآن مجید خدا کی لاریب کتاب, یہ وہ کتاب کہ جس میں اللہ عز و جل اپنے بندے کو مخاطب کر رہا ہے, یہ وہ کتاب کہ جو آخری رسول کی رسالت پر دلیل بنی. اس قرآن میں کئی علوم و فنون پنہاں ہیں کہ جنہیں علوم القرآن, علوم قرآن کے نام سے جانا جاتا ہے. قرآن پر اگر نگاہ کی جائے تو کئی موضوعات ایسے ہیں کہ جن پر بات کی جا سکتی ہے, کہ جن سے مومن واعظ و نصیحت حاصل کر سکتا ہے, کہ جن سے مومن اپنے عقیدے کو مضبوط کر سکتا ہے, اپنے اخلاق کو بہتر بنا سکتا ہے, نتیجے میں اپنے اللہ کے قریب ہو سکتا ہے. جس موضوع کا ہم نے انتخاب کیا وہ ہیں قرآنی مثالیں. اللہ عز و جل نے جب قرآن نازل فرمایا تو قرآن میں عرب معاشرے سے انہی کے اپنے درمیان رائج زبان میں گفتگو کی, جو ان کا طریقہ خطاب تھا اسی طریقے میں ان سے بات کی, اور کمال یہ رہا کہ اس کے باوجود یہ قرآن ایسا معجزہ بن گیا کہ عرب اگرچہ اس بات کو درک کر رہے تھے, سمجھ رہے تھے, یہ جان رہے تھے کہ یہ بات ہماری اپنی زبان میں ہے,
हमारे अपने अंदाज से है, ये बात हमें अजनबी नहीं लग रही, ये बात हमें अपने दिलों के करीब लग रही है, लेकिन इसके बावजूद हम इस जैसी बात नहीं कर सकते। तो जहाँ क़ुरान ने अरब से, इंसान से उसी के अपने अंदाज़े तखातुब में ख़िताब किया, उसी के अपने लहजे में गुफ्तगू की, तो जिस तरह से बनी नौ इंसान में, हमारे मुआशरे में, हमारी आम बोलचाल में, चाहे कोई भी ज़बान हो, चाहे वो अरबी जैसी फसीह बलीग ज़बान हो, चाहे वो हमारी मादरी ज़ुबान यानि उर्दू ज़ुबान हो, या चाहे वो अंग्रेज़ी या कोई और ज़बान हो, हर ज़बान में हम इस बात को जानते हैं, दर्द करते हैं कि मुख्तलिफ मिसालें इस्तेमाल की जाती हैं। ये मिसाल क्या होती है? किसी भी ऐसी बात को कि जो इंसान के जहन के लिए समझना मुश्किल हो, उसे किसी ऐसी बात के ज़रिए से समझाना कि जो इंसान का जहन पहले से समझा हुआ हो या जिसे समझना आसान हो। इसकी एक बहुत ही प्रैक्टिकल मिसाल दी जाए तो वो माकूलात यानि वो अकली बातें कि जिनका ताल्लुक मादे और मैटर से नहीं है, अगर उन्हें किसी इंसान को समझाना हो तो उसे मैटर के ज़रिए से मिसाल देकर समझा दिया जाए। तो मैटर के ज़रिए से नॉन मैटर की तरफ इशारा करना ये क्या है? ये एक तरह की मिसाल है, ये एक तरह की तशबीह है। तो क़ुरान मजीद ने भी मुख्तलिफ ज़ुबानों की मानंद जब इंसान से ख़िताब किया तो मुख्तलिफ मवारिद और मौाक़े पर मुख्तलिफ मिसालों का इस्तेमाल किया। ये मिसालें, ये एग्ज़ैम्पल्स कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो फ़क़त ज़ुबान अरबी से ख़ास हो। जैसा कि मैंने अर्ज़ किया, हर ज़ुबान की अपनी मिसालें हुआ करती हैं, और इन मिसालों का, इन एग्ज़ैम्पल्स का कमाल यह है कि अगर कई ज़ुबानें मुख्तलिफ भी हो जाएं, इलाके तब्दील भी हो जाएं, तो चूँकि इंसान के बढ़ने का, इंसान के तरक्की करने का, इंसान के नमू पाने का अंदाज़ यकसां है, बनी नौ इंसान के तजुर्बात यकसां हैं, लिहाजा मुख्तलिफ ज़बानों में एक जैसी मिसालें भी पाई जाती हैं। यहाँ मेरे नौजवान दोस्त यकीनन फ़र्क करेंगे एग्ज़ैम्पल्स में और ईडियम्स में। हम यहाँ इन दोनों की मुश्तरक बात कर रहे हैं और बाद में जाकर इन दोनों पर फ़र्क करेंगे। थोड़ी सी तमहीदी गुफ्तगू ताकि हम कुरानी मिसालों जैसे अहम और बुनियादी मौजू से कुछ सीख सकें। अगर मिसालों को देखा जाए तो मुख्तलिफ ज़ुबानें हैं, अपने तमाम तर फरूक के बावजूद हम देखते हैं कि उनमें दी जाने वाली मिसालें एक जैसी होती हैं। मैं एक से दो मिसालें अपने नाज़रीन के खिदमत में पेश करता हूँ ताकि इस गुफ्तगू में मेरे साथ जुड़ जाएं, खुसूसन मेरे नौजवान दोस्त। अहम मौजू है, क़ुरान की मारिफत में इजाफे का बायस बनने वाला ये मौजू है, लिहाजा इस मौजू को इस तरह से तमहीदी नुकात की सूरत में पेश किया जा रहा है। एक मिसाल, ये जो अंग्रेज़ी की बहुत मारूफ मिसाल है, इफ़ यू वॉन्ट पीस प्रिपेयर फॉर द वॉर, यानी अगर तुम अमन चाहते हो तो जंग के लिए आमादा हो जाओ। ये मिसाल है अंग्रेज़ी ज़ुबान की, जो एक इंतहाई मुख्तलिफ ज़बान है अपनी ग्रामर के एतबार से, अपने कवानीन, अपनी बोलचाल, अपने अल्फाज, हत्ता कि अपने हरूफ के एतबार से अरबी और फ़ारसी जैसी ज़बानों से बहुत मुख्तलिफ, बुनियादी फ़र्क रखने वाली ज़ुबान। लेकिन यही मिसाल आपको दुनिया की मुख्तलिफ दीगर ज़ुबानों में भी मिल जाएगी, यही मिसाल आपको अरबी ज़ुबान में भी लोगों के लिए ज़ुबान ज़द आम मिलेगी, और यही मिसाल आपको कुरान में भी मिल जाएगी। मसलन खुदा ने कुरान मजीद में फ़रमाया, वअइद्दु लहुम मस्तताअतुम मिन कुव्वतिन वमिन रिबातिल खैल तुरहिबून बिही अदुवल्लाहि वअदुवकुम, कि उनके लिए जितना कर सकते हो उन काफिरों के मुकाबले में अपनी कुव्वत को जमा कर लो, अपनी ताकत को जमा कर लो, अपने असलहे को मजबूत कर लो। इसके ज़रिए क्या करना है? क्या तुम्हें जंग करनी है, उन पर हमला कर देना है? क्या कत्लो गारत करना है? नहीं, तो रहबून अभी अदुवल्लाह, कि जिसके ज़रिए से तुम अल्लाह के और अपने दुश्मन को रोब में रखो, डरा कर रखो। क्यों? क्योंकि दुनिया में ताकतवर से संभल कर रहा जाता है। यहाँ कौमी मेयार पर बात हो रही है, शख्सी मेयार पर बात नहीं हो रही।
तो अगर जंग से बचना है, चाहते हो कि सामने वाला तुम पर हमला ना करे, तो पहले अपने आप को मजबूत करो और फिर अमन और सलामती से अपना वक्त गुजारो। एक और बहुत ही थोड़ी सी मुख्तलिफ अंदाज की मिसाल थी, अब एक बहुत ही आसान और ज़ुबान ज़दे आम मिसाल आपकी खिदमत में पेश करता हूँ जो मुख्तलिफ ज़ुबानों में यकसा है। मसलन, किल द टू बर्ड्स विद वन स्टोन, किल टू बर्ड्स विद वन स्टोन, कितनी मारूफ मिसाल है। अगर मैं अपने नौजवान दोस्तों से पूछूं, अपने सामीन और नाज़रीन से पूछूं, इस मिसाल को, आया इस तरह की कोई मिसाल उर्दू ज़ुबान में पाई जाती है, आया इस तरह की कोई मिसाल अरबी ज़ुबान में पाई जाती है, तो जवाब हाँ में है। अरबी ज़ुबान में अगर यही मिसाल देखें तो क्या कहलाती है, उस्फूरैन बेहजर, कि एक पत्थर से दो चिड़िया मारना। उर्दू ज़ुबान में देखें तो क्या मिसाल है, एक तीर से दो शिकार करना। तो ये एक मिसाल है, मफहूम और गहराई वही रखती है कि एक मीनिंग है, एक माना है, गहराई है कि जो सामने वाले शख्स तक, मुखातब तक मुंतकिल करनी है। लेकिन चूंकि इंसान मुख्तलिफ ज़ुबानें होने के बावजूद उन्हीं तजर्बात से गुज़रता आया है तूले तारीख़ में, तो वो मिसालें भी इंसान के मुख्तलिफ लुगात और ज़ुबानें होने के बावजूद मुश्तरक हैं, यकसा हैं, एक जैसी हैं, सिमिलर हैं। तो इस एक बात से भी हमें अंदाज़ा होता है मिसालों की अहमियत पर। अब अगर इस तमाम मुकदमाती गुफ्तगू का ख़ुलासा किया जाए, तो आज हमने कुरानी मिसालों पर बात नहीं की, फ़क्त मिसालों की अहमियत पर बात की। और इस पूरी अहमियत को एक जुमले में समेट लें तो नतीजा ये निकलेगा कि मिसाल इस कदर अहम इसलिए होती है क्योंकि वो बात कि जो किसी को समझाना मुश्किल हो, कि जो किसी को समझाने के लिए एक तवील बयान चाहती हो, तवील और कसीर अल्फाज चाहती हो, अगर वो मुकम्मल बात एक जुमले में समेट दी जाए तो इसे मिसाल कहते हैं। एक बलीग और दकीक माना को आसान से लफ्ज़ में समेट दिया जाए, जो ज़ुबान ज़दे आम हो जाए, जो लोगों के लिए इस्तेमाल करना और समझना और जिसके नतीजे और गहराई तक पहुंचना आसान हो जाए, इसे हम मिसाल कहते हैं, जिसे हम अरब इंग्लिश में ईडियम्स भी कहते हैं, जिसे हम उर्दू ज़ुबान में ज़र्बुल मिसल भी कहते हैं। इंशाअल्लाह आइंदा गुफ्तगू में हम खुसूसन कुरान मजीद की मिसालें, उसकी कुछ तारीफ़, कुछ डेफिनेशन और कुछ अकसाम पर बात करेंगे, ताकि फौरी तौर पर हम कुरान की उन आयतों पर कुछ गुफ्तगू कर सकें, कुछ अराइज पेश कर सकें कि जिनमें खुदा ने मुख्तलिफ चीज़ों की मुख्तलिफ अशिया से मिसालें पेश की हैं। खुदावंद करीम से दुआ है कि माह रमज़ान की बरकतों रहमतों को समेटने की तौफीक अता फ़रमाए। इस माह मुबारक में हमें कुरान हकीम की मारिफत और उस मारिफत के मुताबिक अमल पैरा होने की तौफीक अता फ़रमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।